हेलो गाइस। आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो आपका आपका जो वीवो फ़ोन है, और वीवो फ़ोन में जैसे अगर आपका फ़ोन है कि जो स्पीकर की प्रॉब्लम है, स्पीकर आपके फ़ोन में सही से काम नहीं कर रहा है, तो सही से काम नहीं कर रहा है तो जो स्पीकर की नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं। और साथ में जो आपका फ़ोन है, इस फ़ोन में जो आपके स्पीकर की प्रॉब्लम आ रही है बार बार, उसको आप कैसे ठीक कर पाएंगे, साउंड प्रॉब्लम की कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो आपके फ़ोन के आइकन्स हैं आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके से शो हो रहे हैं, तो आपको स्वाइप करना है। स्वाइप करते ही ऑल आइकन्स ओपन हो जाएंगे। फिर आपको इसमें से जाना होगा सेटिंग्स पे, और क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स आपके फ़ोन में ओपन हो जाएगी। तो जो आपकी फ़ोन की जो साउंड प्रॉब्लम है, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है, उसको आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। सॉल्व करने के लिए सिंपली आप देख सकते हैं कि आपके पास ऑप्शन आ जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाकर जो आपकी साउंड की प्रॉब्लम है इसको आप सॉल्व कर पाएंगे। जैसे अगर आपके फ़ोन में जैसे साउंड वगैरह है, जैसे कॉलिंग साउंड है, मीडिया साउंड है, अगर आपके फ़ोन में सही से शो नहीं हो रहा है, यानी जैसे कभी शो होता है और कभी नहीं शो होता है, तो उसकी जो साउंड की प्रॉब्लम है इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हम कैसे ठीक कर पाएंगे। तो सिंपली आप पूछते हैं कि यहाँ से जाना होगा। अगर साउंड शो नहीं हो रहा है तो आपको जैसे वाइब्रेट है आपका फ़ोन, तो साइलेंट मोड पे, तो साइलेंट मोड से हटा देना है। फिर डू नॉट डिस्टर्ब पे जाकर जो आपका डू नॉट डिस्टर्ब ऑन है तो इसको भी आपको ऑफ़ कर देना है, क्योंकि इसके ज़रिए भी जो आपकी साउंड की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाती है। क्योंकि इसके ज़रिए जैसे आपके फ़ोन में जो साउंड वगैरह है मतलब ऑफ़ हो जाता है, कभी कभार शेड्यूल के हिसाब से साउंड ऑफ हो जाता है, जिससे आपके फ़ोन डिस्टर्ब नहीं होता है। तो इस तरीके से साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो जैसे आप फ़ोन को स्पीकर की प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहें तो फ़ोन को रीस्टार्ट करके भी फ़ोन की जो स्पीकर प्रॉब्लम होती है उसको सॉल्व कर सकते हैं। और जैसे अगर आपके फ़ोन में जो स्पीकर की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी फ़ोन को इस रीस्टार्ट करते ही। जैसे जैसे आपका फ़ोन रीस्टार्ट हो जाता है तो आपकी जो स्पीकर की प्रॉब्लम है आपके फ़ोन में सॉल्व हो जाएगी, और जो हमारा स्पीकर है थोड़ी देर में ऑटोमेटिकली सही तरीके से चलने लगेगा। आप देख सकते हैं।